ठीक है, बने रहिए वीडियो में, मज़ा आएगा आपको। ठीक है, और अब बनाते हैं इस माउंटेन ड्यू को निशाना। और भाई माउंटेन ड्यू तो 2 के भाव में चली गई। माउंटेन ड्यू का काम हो गया तमाम। माउंटेन ड्यू के बाद नंबर है अपने कोक का। देखते हैं कि कोक कैसा परफॉर्मेंस करती है, टिक पाती कि नहीं टिक पाती इस गन के सामने। कोक पे लगाते हैं निशाना। एक्यूरेसी इस गन की बहुत खतरनाक है, ये मैंने देखा है। अरे भाई हटा हटा, कैमरे को हटा, कैमरे पे गिर गया सारा कोक यार। ये तबाही है वास्तव में ये।